हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टार्ट द समरी और अ ब्रीफिंग ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज़ द माइग्रेशन चैप्टर फॉर द क्लास 12th जियोग्राफी एंड पार्ट नंबर 2। क्लियर? सो इन द लास्ट टू लेक्चर्स वी हैव डिस्कस व्हाट इज़ द माइग्रेशन, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ माइग्रेशन, व्हाट आर द स्ट्रीम्स ऑफ माइग्रेशन, कॉजेज एंड consequences of migration, and also we have discussed the major waves of Indian diaspora. Then we have already discussed the streams of migration, in which we study the rural to urban, urban to urban, urban to rural, and rural to rural. Then we have already discussed the spatial pattern of in migration, what is the emigration, what is the immigration, what are the causes of migration, what are the push and pull factor of migration. So in this online class we are just starting the summary of this chapter, that is the migration, with the help of this PDF file. So this is the PDF file, the first chapter number, migration, chapter number 2, type, causes and consequences of migration. What is the migration? So migration is the permanent or semi-permanent shift of people from one administrative unit to another for a specific purpose and a specific period of time. The next term, important term, is the diaspora. So the movement of the people from one country to the another country, or we can say then when a large number of people or along with their community they move from one place to another place, is called as the diaspora, and it is a new trend in the 21st century. The next important question is three waves of Indian diaspora. So this one is the first wave of Indian diaspora, second wave and the third wave. So first wave started from the 18th and 19th century during the British period. Second wave started from 1950 to 70, and third wave started from 1970 and onward. So in the first wave, the illiteracy is very high, and people totally were illiterate, and people move from Uttar Pradesh, Bihar to the USA, UK and other African countries. Then this migration is totally the forced migration, and migration that cover under the time bound contract, that is called as the Girmit Act, and that Girmit Act is called as the Indian Immigration Act. So this one is the first waves of the Indian diaspora. Then second start from the 1950 to 70, skilled laborer migration is there, and this one is willingness migration, and migration to Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei and other developed countries of the world. And willingness migration is this, and who migrate? The professional businessmen, artisans, traders, factory workers move from one country to the another country, and why? For better living standard or better life. Then third one is the third wave. It started from the 1970 onward. Skilled and knowledge oriented people migrate under this diaspora, and migration people move from India to USA, Canada, UK, Australia, New Zealand, Germany, France, Poland. Then this one is the modern wave, and for high specific professionals like doctors, engineers, teachers migrated under this diaspora. Then in the census of India, migration is enumerated on the basis of two bases. Clear? Enumeration ka matlab hota hai count karna, jahan pe kisi people ko count kiya jata hai usko bolte hain place of enumeration, aur jahan pe uski birth hoti hai usko bolte hain place of birth, aur jahan pe wo reside kar raha hai, jahan pe wo job kar raha hai, that is called as the place of destination or place of enumeration, जहाँ पे उसको count किया गया है. ठीक है, तीनों different है. Place of birth, where individual born, that is called as the place of birth. In 1971 data में हमने add किया था place of birth को, add किया. Then place of destination, that added in the 1981 data. Clear? What is the definition of enumeration? Enumeration means counting or count. So place of birth means where any individual gets birth, that is called as the place of birth. If the
इफ द प्लेस ऑफ बर्थ इज डिफरेंट फ्रॉम द प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन रिजाइड इज कॉल्ड एज अ लाइफ टाइम माइग्रेंट. क्लियर? अगर किसी का प्लेस ऑफ बर्थ और इन्यूमरेशन दोनों ही डिफरेंट होंगे तो उसको क्या बोलेंगे? लाइफ टाइम माइग्रेंट. द नेक्स्ट वन इज द प्लेस ऑफ रेजिडेंस. इट मीन्स वेयर पीपल प्रेजेंटली रिजाइड, दैट इज कॉल्ड एज द प्लेस ऑफ रेजिडेंस. सो इफ द प्लेस ऑफ लास्ट रेजिडेंस इज डिफरेंट फ्रॉम द प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन इज कॉल्ड एज द माइग्रेंट बाय प्लेस ऑफ लास्ट रेजिडेंट. अगर किसी का मान लो प्लेस ऑफ लास्ट रेजिडेंस जहाँ पे वो पिछली बार काउंट हुआ था वो इज डिफरेंट फ्रॉम द प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन. मान लो पहले वो पॉइंट ए पे रहता था 1991 सेंसस के टाइम, और 2001 सेंसस के टाइम पे वो चला गया प्लेस बी पे. तो यहाँ पे क्या हुआ? प्लेस ऑफ रेजिडेंस, ये प्लेस ऑफ रेजिडेंस था उसका पिछले सेंसस ईयर में, और जब इस सेंसस ईयर में उसको काउंट किया गया तो ये बन गया प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन. अब प्लेस ऑफ रेजिडेशन रेजिडेंस इज डिफरेंट फ्रॉम द प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन, दैट इज कॉल्ड एज द माइग्रेंट बाय प्लेस ऑफ लास्ट रेजिडेंट. देन स्ट्रीम्स ऑफ माइग्रेशन. तो बेसिकली दो तरह की माइग्रेशन होती है, इंटरनेशनल माइग्रेशन सॉरी इंटरनल नेशनल माइग्रेशन, दैट इज कॉल्ड एज द इंटरनल, एंड सेकेंड वन इज द इंटरनेशनल माइग्रेशन. तो विद इन द कंट्री इंटरनल माइग्रेशन, एंड वेन वन कंट्री टू अनदर कंट्री पीपल्स मूव दैट इज कॉल्ड एज द इंटरनेशनल माइग्रेशन, और फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री. क्लियर? ऑन द बेसिस ऑफ मूवमेंट ऑफ द पीपल देर आर फोर माइग्रेशन स्ट्रीम्स: रूरल टू अर्बन, अर्बन टू अर्बन, रूरल टू रूरल एंड अर्बन टू रूरल. क्लियर? उसके बाद है इंटरनेशनल माइग्रेशन में. तो इंटरनेशनल माइग्रेशन के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो माइग्रेशन होती है दैट इज़ इन द बांग्लादेश. और कितने लोग मूव करते हैं? ईयरली 3 मिलियन पीपल आर मूविंग फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री. उसके बाद सबसे ज़्यादा होती है पाकिस्तान में, देन नेपाल में. क्लियर? देन स्पेशल वेरिएशन इन माइग्रेशन. सो जो सबसे ज़्यादा स्टेट इन माइग्रेंट्स हैं जहाँ जो रिसीव करते हैं वो है महाराष्ट्र, देन गुजरात, देन दिल्ली, देन हरियाणा, पंजाब, ये दीज. और सबसे जो आउट माइग्रेंट्स हैं जहाँ से माइग्रेंट आते हैं वो हैं उत्तर प्रदेश और बिहार. क्लियर? देन हाईएस्ट इन माइग्रेंट स्टेट कौन सी है इंडिया में? दैट इज़ द महाराष्ट्र. और कितने रिसीव करता है ये? ईयरली 2.3 मिलियन पीपल रिसीव यहाँ पे माइग्रेशन होती है पर एनुअल. उसके बाद हाईएस्ट आउट माइग्रेंट स्टेट कौन सी है जहाँ से आते हैं? वो है उत्तर प्रदेश. और कितने लोग आते हैं? 2.6 मिलियन. उसके बाद नेक्स्ट टर्म है अर्बन एग्लोमरेशन, इसकी शॉर्ट फॉर्म है UA. तो अर्बन एग्लोमरेशन जो है वो होता है लार्ज मेजर टाउन, लार्ज टाउन. क्लियर? वेयर द पॉपुलेशन इज़ वेरी हाई. तो इंडिया में सिटीज़ के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा इन माइग्रेंट्स कौन रिसीव करता है? दैट इज़ द मुंबई, विच इज़ कॉल्ड एज द ग्रेटर मुंबई. ओके? उसके बाद आता है कॉजेज ऑफ माइग्रेशन. तो सबसे पहले कॉजेज ऑफ माइग्रेशन का कॉजेज है एम्प्लॉयमेंट, सेकेंड वन मैरिज, थर्ड वन इज़ द एजुकेशन. उसके बाद है पुश फैक्टर एंड पुल फैक्टर. तो पुश फैक्टर क्या होते हैं? जो किसी को धक्का देते हैं. और कौन से हैं पुश फैक्टर? लाइक पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, लैक ऑफ हेल्थ, एजुकेशन, इंडस्ट्रीज, दैट्स इट द पुश फैक्टर. और पुल फैक्टर कौन से होंगे? जो अट्रैक्ट करेंगे, लाइक गुड एजुकेशन, गुड हेल्थ कंडीशन, गुड ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन, एम्प्लॉयमेंट, गुड लिविंग स्टैंडर्ड, दैट इज. क्लियर? उसके बाद आता है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ माइग्रेशन. तो माइग्रेशन में हम बेसिकली कौन से कॉन्सिक्वेंसेज पढ़ेंगे? नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज. तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेज: इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज, डेमोग्राफिक कॉन्सिक्वेंसेज, सोशल कॉन्सिक्वेंसेज एंड एनवायरमेंटल कॉन्सिक्वेंसेज एंड अदर कॉन्सिक्वेंसेज. सो सबसे पहले देखिए इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज. तो इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज में क्या है? अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगी, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, लो वेजेस हो जाएंगी, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड लो हो जाएगा, उनकी पर कैपिटल इनकम लो हो जाएगी. उसके बाद है डेमोग्राफिक. तो डेमोग्राफिक में क्या आ जाएगा? चेंज इन सेक्स रेशो हो जाएगा, चेंज इन एज स्ट्रक्चर हो जाएगा, हाई ग्रोथ रेट हो जाएगी. क्लियर? फिजिक मेंटल प्रेशर ओवर मेल एंड फीमेल हो जाएगा, ठीक है. देन उसके बाद सोशल कॉन्सिक्वेंसेज. और सोशल कॉन्सिक्वेंसेज में क्या हो जाएगा? इंटरमिक्सिंग ऑफ कल्चर हो जाएगा, राइट्स हो सकते हैं, ड्रग एब्यूजिंग हो सकती है. क्लियर? सो उसके बाद हेल्थ एंड बेसिक फैसिलिटी ऑफ लाइफ के ऊपर
इम्पैक्ट पड़ सकता है एनवायरमेंटल में, क्या हो सकते हैं, एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, ग्रोथ ऑफ स्लम्स, क्लियर, लॉस ऑफ एग्रीकल्चर लैंड, तो ये एनवायरमेंटल है, डिफॉरेस्टेशन, लॉस ऑफ फ्लोरा एंड फौना, अदर में क्या आ जाएंगे, अदर में आ जाएंगे लाइक लाइक इंक्रीज इन द फीमेल पॉपुलेशन इन द आउट माइग्रेंट स्टेट एंड इंक्रीज इन द मेल पॉपुलेशन इन द इन माइग्रेंट स्टेट, क्लियर। सो ये इसके अंडर दिए हुए हैं पॉइंट, यू कैन राइट डाउन दीज पॉइंट। सो अदर में क्या, इम्पैक्ट ऑन द स्टेटस ऑफ वूमेन, अदर में उसके बाद बर्डन दैट इज ड्रेन ब्रेन, ड्रेन ब्रेन थ्योरी, मतलब इंडिया का यूजफुल यूथ जो है, स्किल्ड यूथ दैट इज मूविंग फ्रॉम इंडिया टू अदर डेवलप्ड कंट्री, सो दैट इज कॉल्ड एज अ ड्रेन ब्रेन। उसके बाद हैवी लॉस ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, तो ह्यूमन रिसोर्स का भी काफ़ी ज़्यादा क्या होगा, लॉस होगा, क्लियर। तो ये सारे के सारे पॉइंट है रिलेटेड टू द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ माइग्रेशन। सो आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर वेरी केयरफुली, एंड दिस चैप्टर इज वेरी इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट फॉर द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। सो थैंक यू वेरी मच।